स्नो स्टार्ट हो गई है। अस्सलाम वालेकुम। स्नो स्टार्ट हो गई है और ये विंड स्क्रीन पर कवर डालने जा रहे हैं। गाड़ी को ऊपर चढ़ाया है इन्होंने और ये 1 2 3 दिन तक कंटिन्यूस स्नो है। अंदर जा रही है दरवाजे से, कंटिन्यूस स्नो है। वैसे स्टार्ट हो गई है और बहुत तेज़ हो जाएगी। और जैसे कि पहले भी बताया था कि रोड पे मेन रोड के करीब जैसे है हमारी आगे की, तो रोड पे पार्किंग फिर मना हो जाती है। सब अपनी अपनी गाड़ियाँ हटाएंगे यहाँ से और प्राइवेट और पार्क जाके करेंगे, पे पार्किंग जाके करेंगे। लोग सड़कों के पास से हटाएंगे गाड़ियाँ अपनी, जो कि ऊपर गाड़ी अपनी ड्राइववे पे नहीं चढ़ा पाते, वो जिनके पास नहीं है तो वो जाएंगे और दूसरी जगह जाकर पार्क करेंगे गाड़ियों को। रोड पे से हटाना होता है क्योंकि वो इनको स्नो को साफ करने वाला ट्रक मुसलसल टाउनशिप का जो है वो सफाई करता रहता है रोड की, तो ये हटानी ही पड़ेगी सबको। अपनी अपनी सामने जो गाड़ियाँ नज़र आ रही हैं वो सब हटाएंगे। तो ये अभी दोपहर का 1:30 बज रहा है और जस्ट अभी आए हैं ये शोएब। काफ़ी ठंड है, बहुत ज़्यादा ठंड है। और कर लिया स्टार्ट हो चुकी है। ये मैंने अपनी गाड़ी की विंड स्क्रीन को कवर कर दिया है। ये देखिए ऊपर से स्नो का तूफान आया हुआ है, ब्लेजर। ये कल दोपहर से हो रही है, 24 घंटे हो गए हैं। ये हमारी गली मेरी गाड़ी का क्या हाल हुआ है। पूरी स्नो में छुपी हुई। नंबर प्लेट तक छुपी हुई। हाँ साथियों देखें, 24 घंटे से चल रही है ये बर्फ। बहुत तेज, बहुत जोरदार तूफान आया हुआ है।
बहुत तेज हवाएं चल रही हैं, तूफान आया हुआ है स्नो का। मेरे पैर के निशान। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। टुडे इज मंडे। बच्चे विंडो से देख रहे हैं बाहर। सुबह के तकरीबन अब तो 12 बज गए हैं और बहुत ही वर्सफुल कंडीशन है बाहर की। गाड़ी देखें तो गाड़ी ऊपर तक ढकी हुई है बर्फ़ से, थोड़ा टिल्ट नज़र आ रही है। और देखिए सामने के चर्च के जो ट्री हैं, क्रिसमस ट्री, इनके ऊपर भी बर्फ़ बैठ गई है। Do you know how a snowflake is made of? It's made out of water. Yes. The Water, rain from ice. the rain from the clouds turn to snowflakes after a long time when the cloud gets cold, and then the snowflakes get out and they turn to snow. And I know when are little snowflakes that are just fake. They're not real. They are fake. They're made, but I don't know how they're made. But they're just cotton and they're round. But snowflake is not round. They are little tiny snowflakes, like a snowflake. They're not round, but they're so little. Did you see the white so ocean? you think it's a circle? What white ocean? White ocean of snow I don't see that. I don't see it. in front of you. What is that? Snow, white snow. Yeah, it is looking like a white ocean. I see a white snow that looks like a white ocean. Yeah, but it's sticking together. It's stick together, not like an ocean. The ocean spreads and spreads. And look at the Christmas trees. They are full with some little snowflakes. Can you see it over there? See, there are a lot of little trees, like big trees full with snow, and the bushes are covered too with snows. मरियम और हरीम खिड़की से भी बाहर देख सकते हैं, क्योंकि बाहर का तो काफ़ी वर्सफुल है मामला इस वक्त। तो बस ये खिड़की से बाहर ही देख सक रहे हैं अभी बच्चे। बेटा कैसी है स्नो बाहर, आपको कैसी दिख रही है? बहुत pretty. उनका गाड़ी पूरा कवर हो गया ऊपर तक स्नो से। ये इवन आप ये देखें कि ये ऊपर का जो हमारा वो फ्लोर है ग्रिल के पास वाला, वहाँ तक हाइट में बर्फ़ आ रही है नीचे से। और वो ऊपर ये जो ग्रिल वाला फ्लोर है ये ज़मीन से 1 मीटर या 1¼ यानी 1.25 मीटर ऊंचा है ज़मीन से। वहाँ तक बर्फ़ तकरीबन उसके करीब दिख रही है कि, और गाड़ी को अगर देखें तो उसके व्हील से भी ऊपर तक बर्फ़ आ गई है। The trees are covered with snow, and the ground is covered with snow, and the leaves are covered with snow. Everything is covered with snow. Even our car is covered with snow, and a dustbin, and house. Even that big building of school. Yes. That's not a school, that's church. And even this big church. Yes, and I see the wind, and it's Yeah, white. there is a school, but it is It's over there. It's very cold. just before of Outside. this church. There is a high school. ये देखिए ट्रक जो है वो घूम के वापस आ रहा है। ये आ रहा है इस साइड से। ये सामने से गुजरेगा हमारे। ये देखिए, अब ये देखिए इसने ट्रक ने इस तरफ से रोड साफ़ कर दी, तो उस तरफ की जिस तरफ सामने की करके गया था इसी तरह ब्लैक निकल आई थी, बिल्कुल साफ़ हो गई थी। हाँ, वहाँ से वाइट हो गई, यहाँ से करके गया। आ जाए।
मसल पुल हो जाएंगे, आ जाओ। लास्ट टाइम से ज़्यादा डबल हो गई है। लास्ट टाइम 1 फुट था, 1 फीट थी, और अभी 2 फीट है। खैरी 1.8 इंच बोला गया, तकरीबन 2 फुट के करीब हो गई वो। सामने रोड जो है उसको टाउनशिप ट्रक ने साफ़ किया हुआ है, लेकिन वो भी क्योंकि कंटिन्यू हो रही है तो फिर वाइट हो जाती है। अभी भी टाइनी पार्टिकल्स हैं जो गिर रहे हैं। ट्रैफिक बिल्कुल नहीं है, टाउनशिप ट्रक ही हैं जो रोड को साफ करने में लगे, अदरवाइज ट्रैफिक बिल्कुल नहीं है। टाउनशिप ट्रक है ये। इधर की क्यों नहीं बनाई? बहुत ठंडे। ग्लव्स नहीं पहना? ओहो, नहीं मतलब गाड़ी पे ना गिरे ना। थोड़ा थोड़ा उठाओ, हाथ में दर्द हो जाएगा। इतना बड़ा बल्क नहीं उठाओ। तो बोला था मास्क पहन ले, मास्क भी नहीं पहना तुमने। हाँ, वो ग्लव्स के बगैर उंगलियां जल रही हैं। हवा बहुत तेज है, उसकी विंड स्क्रीन के कवर की उतारेंगे तो वो हो जाएगा। विंड स्क्रीन पे तो सुबह भी हटा सकते हैं ना, उसके कवर की नहीं हटाओ, वरना वो कवर वो हो सकता है बहुत तेज हवाएं तूफानी। मेरा ख्याल है ये भी सुबह हट जाएगी। हाँ